एनिमल साउंड्स के बारे में आज हम पढ़ेंगे। ये एनिमल्स हैं, लेकिन हम साउंड साथ साथ उनको क्या बताएंगे, उनका होम, उनके बच्चे और उनका साउंड। एनिमल्स, होम, चाइल्ड एंड साउंड। कि क्या एनिमल्स है और उनके होम्स को क्या, जैसे अपने होम्स को तो हम होम बोलते हैं, है ना, बंगलो बोलते हैं, है ना, बिल्डिंग बोलते हैं। उसी तरह एनिमल्स के भी होम होते हैं और उसके नेम होते हैं। उनके बच्चों का नेम है ना, आप मम्मी पापा आपका नाम रखते हैं, वैसे उनके बच्चों को क्या बोला जाता है और उनका साउंड क्या होता है। ओके, रैट, ये हो गया हमारा एनिमल साउंड। एनिमल्स, होम, चाइल्ड एंड साउंड। रैट, होल, रैट एनिमल, इसका होम, होल, चाइल्ड किटन एंड साउंड स्क्वायर। डॉग, कैनल, डॉग का होम कैनल, चाइल्ड पपी एंड साउंड बार। कैट एनिमल, होम, होम में, है ना, कैट होम में ही रहती है। चाइल्ड kitten and sound mew. Animals, sheep and goat, both are okay. Sheep and goat, home, pen, child, lamb and sound bleat. Bull and cow, both are home, same, shed. Calf, child, calf and sound moo. And animal, elephant, child, baby elephant. Okay, elephant child, baby elephant same. And sound, trumpet. Animals, hen, home, coop and child, chick and sound, clap. Okay, तो ये हमारे, अभी इसको आप लिखिए, फिर इसके बाद इसको डस्टिंग करके और समझाती हूँ।
deer, grassland, home grassland, child found, sound grunt. Animals horse, s, both are. Home stubble, child fall, sound neigh. Animals cock, home pen, child chick, sound cock. Animals bear, home forest, large forest. Child chick, sound child cub, sound crowd. Animals lion, tiger, both are. Home den, child cub, sound roar. Birds nest, chooje. Birds home nest, child chooje, sound chirip chirip. Okay.